अस्सलाम वालेकुम जी। ये 2004 मॉडल है जी, हम फॉर सेल है, फॉर सेल के लिए। और इसको ज़रा चेक कर लें आप, काइंडली कंडीशन चेक कर लें। फैसलाबाद नंबर है, ठीक है। इसमें आपको एक बड़ी खूबी मैं चेक करवा दूं कि ये ना, इसमें सेंसर लगा हुआ है छोटा बंद वाला, ठीक है जी। और इसका साउंड भी मैं चेक करवा देता हूँ। यार कुछ बाइकें होती हैं मेरे पास फॉर सेल, कुछ बाइकें नहीं होती, ठीक है। आप सभी पे कमेंट्स करते हो यार कि ये सेल है, नहीं सेल है। जो सेल होती है मैं वो आपको बता दूंगा ये फॉर सेल है, लेकिन ये फॉर सेल है, ये सुन लें आप। फुल जैसे कहते हैं ना कि बहुत प्यारी बाइक है ये। ठीक है जी, ये फॉर सेल है।